तपते हुए रेगिस्तान में एक किसान रहता था। एक दिन उसने ठान लिया कि वह अपने और अपने साथी सफेद कबूतर के लिए एक पक्का ईंटों का घर बनाएगा, ताकि दोनों धूप और रेत के तूफानों से बच सकें। वह अचानक काले बादल छा गए और रेगिस्तान में बाढ़ आ गई। कुछ ही देर में उनका सुंदर घर पानी में बह गया। किसान और उसका सफेद कबूतर एक ऊंचे टीले पर बैठकर अपने सपनों को डूबते देख रोने लगे।